एक कहाँ पे मिनट। पेन होता हाँ, है? अब स्टार्ट करो, अब स्टार्ट कहाँ करो। पे पेन होता है? यहाँ पे कैसे होता है? रिस्ट में कब से हो रहा है? ये हो गया ऑलमोस्ट 1 ईयर। क्यों हो रहा है? मतलब क्या किया था ऐसा कि कोई हैवी वेट लिया? नहीं शायद मे बी लाइक कंप्यूटर यूजेज रहता बहुत ज़्यादा, दोनों रिस्ट हो रहा था। ऐसे करने में पेन हो रहा है? हाँ हल्का हल्का। मूवमेंट में? नहीं दोनों साइड सेम है ना? सेम पॉइंट्स पे है ना? रिलैक्स, ब्रीथ इन, आउट, रिलैक्स, आउट, ब्रीथ इन, आउट, यहाँ पे पेन तो नहीं है? ब्रीथ इन, आउट, सांस लो, रखो, छोड़ो, दोनों हाथों नीचे रखो, breathe out, breathe out, relax, soft lean करो, breathe out, खड़े हो, मेरे को लीन करना, वहीं पर लेग्स को वहीं छोड़ दो, पूरा लीन कर दो बॉडी का, ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ आउट, हैंड्स को नीचे करो, ब्रीथ इन, आउट, बस, ऐसे रखो दोनों हाथों को, क्रॉस कर दो, सेम लीन करना, जितना मैं बोलते जाऊँ उतना लीन करना, ठीक, एल्बो क्लोज, लीन कर दो पूरा बॉडी, लीन करो, एक बार इधर देखो, साइड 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 फेस इधर करो, कमर थोड़ा सा आगे लो, आगे फोल्ड, बस, इधर आ जाओ, इस साइड फेस करना, थोड़ा आगे, स्ट्रेट करो नीचे वाला लेग, होल्ड करो, ब्रीथ इन, आउट, होल्ड अगेन, दोनों हाथ नीचे, डाउन, बीच में, ब्रीथ इन, आउट, वेरी गुड, ब्रीथ इन, आउट,
60-32. Breathe out. Breathe out. Breathe in. Out. Flexibility. कोई प्रॉब्लम इस तरफ ना आपका फ्लेक्सस काफी टाइट है. ब्रीथ इन आउट. पूरा फोल्ड नहीं होता है. कोई इंजरी है? हाँ ACL. स्ट्रेट. राइट. राइट करो. राइट. अभी देखो कैसा लग रहा है रिस्ट में. अभी इस वक्त तो पेन नहीं है फॉर श्योर. उधर वाले में उधर भी नहीं है. इधर Movement हाँ, करो. नहीं. ठीक लग रहा है. इस साइड बैठा. अभी पेन था नॉर्मल पोजीशन में ही पेन हो रहा है. अभी ठीक लग रहा है. ऐसे 2 से 3 बार करेंगे ना. अगर वंस इन वीकली 2 से 3 बार किया तो ठीक हो जाएगा. फिर उसके बाद में इसका थोड़ा स्ट्रेंथनिंग शुरू करना पड़ेगा. ठीक है. चलो तो वो सही है. 1 और 2 kg से या थेराबैंड के साथ में हल्का करना स्ट्रेंथ. ठीक है. मैं आपसे एक्सरसाइज हाँ ठीक है.